So hello everyone and welcome back once again to the session of government schemes. In this session guys, we are going to discuss about the very important scheme of the Ministry of Women and Child Development. Is scheme mein se kai baar question aa chuka hai and in future also we can expect some question from this scheme. Alright, and the name of the scheme is what? Integrated Child Development Scheme. So let's begin with the session guys, and this is the scheme that we are going to discuss. It is in short is ICDS, or you can say Integrated Child Development Scheme. Alright. So first of all, let us try to simplify the objective of the scheme. And guys, एक बात ध्यान रखना कि कई जगहों पे ये स्कीम की जगह पे सर्विसेज भी लिखा हुआ होता है, so don't confuse because it is an umbrella scheme and there are various services are provided under this scheme. Okay, so scheme की जगह सर्विसेज भी लिखा हुआ है, then that is not an issue, both the things are same. Okay, so first of all, let's try to simplify the objective. So there are two or three important words. Integrated मतलब हमें पता है. इंटीग्रेटेड का मतलब क्या होता है? यूनिफाइड. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ इंटीग्रेटेड? यूनिफाइड सर्विसेज आर बीइंग प्रोवाइडेड अंडर द स्कीम टू हुम? फॉर चाइल्ड डेवलपमेंट. ये जो यूनिफाइड सर्विसेज है ये किसको प्रोवाइड कराई जा रही है? चाइल्ड को, फॉर इट्स डेवलपमेंट. ओके, सो द बेसिक ऑब्जेक्टिव ऑफ दिस स्कीम इज टू इम्प्रूव द न्यूट्रिशनल एंड हेल्थ स्टेटस ऑफ चिल्ड्रन इन द एज ग्रुप ऑफ 0 to 6 ईयर्स. ऐसे बच्चे जो 0 से 6 साल के बीच में है उनके न्यूट्रिशनल और उनके हेल्थ स्टेटस को इम्प्रूव किया जाएगा. Thereby reducing the incidences of mortality, जो mortality, morbidity या malnutrition के incidences है उनको reduce किया जाएगा with the help of this scheme. So I hope the objective is clear. Let me repeat the objective. What is the objective? To improve the nutritional and health status of the children in the age group 0 to 6 years, thereby reducing the cases of mortality, malnutrition, morbidity, etc. Okay. एंड ये जो न्यूट्रिशनल और हेल्थ स्टेटस इंप्रूव किया जाएगा कैसे कैसे इंप्रूव किया जाएगा? बाय प्रोवाइडिंग वेरियस सर्विसेज टू द चिल्ड्रन. नाउ व्हाट टाइप ऑफ सर्विसेज? लाइक फॉर एग्जांपल इम्यूनाइजेशन. ऑलराइट, इम्यूनाइजेशन सर्विसेज. फॉर एग्जांपल न्यूट्रिशनल सर्विसेज. ऑलराइट, फॉर एग्जांपल हेल्थ चेकअप सर्विसेज. ऑलराइट, एंड फॉर एग्जांपल रेफरल सर्विसेज. ऑलराइट, सो इस तरीके की सर्विसेज के थ्रू ये इंश्योर किया जाएगा दैट द चिल्ड्रन बिटवीन द एज ग्रुप ऑफ 0 to 6 ईयर्स हैज ऑल द न्यूट्रिशनल एंड हेल्थ सपोर्ट दैट इज रिक्वायर्ड. ओके, सो आई होप गाइज द ऑब्जेक्टिव इज क्लियर. एंड सिंस वी आर टॉकिंग अबाउट द चाइल्ड डेवलपमेंट, सो शुड आई टेल यू व्हाट इज द मिनिस्ट्री? आई डोंट थिंक देयर इज अ नीड टू टेल कि मिनिस्ट्री कौन सी है. मिनिस्ट्री क्या होनी चाहिए? वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट, विच इज करेंटली हेडेड बाय स्मृति ईरानी. बट बिफोर एग्जाम यू हैव टू कन्फर्म द नेम ऑफ द मिनिस्टर. ऑलराइट, एंड ऑफकोर्स we all know it was launched in the year 1975 on the Gandhi Jayanti, 2nd October 1975 ko isko launch kiya gaya tha, aur I hope aapko ye launcher pata hoga. Now talking about the eligibility, so as I told you, all the children in the age group of 0 to 6 years are eligible to get the benefits, to get the services under this umbrella scheme. And of course, if we want to provide development to our child, then the pregnant women and the lactating mothers unko bhi include karna padega. Okay, so the scheme is universal for all categories of beneficiaries and in coverage, and all children below 6 years of age, pregnant women and lactating mothers are eligible to get the services under this scheme, which is known as ICDS. All right, and now guys, let's talk about the things that you have to remember. These are the things to remember. Okay, till now we are done with the effortless things that we can do logically. First of all, we have done with the objective to improve the nutritional and health status of the children in the age group of 0 to 6 years. Ministry, of course it is Ministry of Women and Child Development. Launcher, I hope hum sabko already pata hai, it was launched in the year 1975. And talking about the eligibility, so all children below 6 years of age and all the pregnant women and lactating mothers are eligible. All right, now talking about the funding pattern, which is the very important thing that you have to remember, because iska jo funding pattern hai wo thoda ajeeb sa hai. So इसमें बहुत सारे कंपोनेंट्स हैं, बहुत सारे सर्विसेज हैं, जिसमें से एक सर्विस है सप्लीमेंट्री न्यूट्रिशन. ओके, तो जो फंडिंग पैटर्न है दैट इज डिवाइडेड इनटू टू पार्ट्स. वन इज फॉर द सप्लीमेंट्री न्यूट्रिशन एंड अदर इज फॉर द अदर कंपोनेंट्स. राइट, सो फॉर सप्लीमेंट्री न्यूट्रिशन प्रायर टू 2005-06 द फंडिंग वॉज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ स्टेट्स. द फंडिंग वॉज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द स्टेट. द एक्सपेंडिचर इनकर्ड इन प्रोवाइडिंग सप्लीमेंट्री न्यूट्रिशन टू द चिल्ड्रन was the responsibility of state, but the administrative cost was borne by the central government as the 100% financial assistance. aisa 2005-06 se pehle hota tha. okay, fir 2005-06 ke baad kya hone laga? up to 50% of the financial norms or support of 50% of the expenditure incurred by states or UT on the supplement nutrition. ya to pure
स्कीम में जो खर्चा हो रहा है उसका 50% या फिर सप्लीमेंट्री न्यूट्रिशन में जो खर्चा हो रहा है उसका 50% विच एवर इज लेस, उन दोनों में से जो कम है दैट विल बी प्रोवाइडेड बाय द सेंट्रल गवर्नमेंट. ओके सॉरी दैट विल बी यस दैट विल बी प्रोवाइडेड बाय द सेंट्रल गवर्नमेंट. एंड 2009-10 के बाद क्या होने लगा, द फंडिंग पैटर्न वॉज कन्वर्टेड इंटू अ फिक्स्ड रेशियो. सेंटर और स्टेट्स और यूटीज का रेशियो कितना हो गया, 50:50, 50% वॉज प्रोवाइडेड बाय द सेंट्रल गवर्नमेंट एंड इट इज स्टिल प्रोवाइडेड. ये करंट जो हमारा फंडिंग पैटर्न है सप्लीमेंट्री न्यूट्रिशन कॉम्पोनेंट का वो यही है, 50% इज प्रोवाइडेड बाय द सेंट्रल गवर्नमेंट, 50% इज प्रोवाइडेड बाय द स्टेट और द कॉरेस्पॉन्डिंग यूटी. वाइल इफ यू टॉक अबाउट द नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स इट इज 90:10, वो हमेशा फिक्स ही रहता है, जनरली 90:10 ही होता है. सो रिमेंबर हियर द रेशियो बिटवीन सेंटर एंड स्टेट इट्स नॉट 60:40, इट इज नॉट 60:40, इट्स 50:50. एंड ऑफकोर्स एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे याद रखने वाली ये है कि यूटीज में भी गवर्नमेंट का 90:10 नहीं है, 100% नहीं है, यूटीज के लिए भी रेशियो कितना है 50:50. ओके नाउ टॉकिंग अबाउट द अदर कॉम्पोनेंट्स, तो अदर कॉम्पोनेंट्स की बात करें तो अदर कॉम्पोनेंट्स में सेंटर रेशो ऑल स्टेट्स और यूटीज इट्स 90:10, सारे स्टेट्स का और सारे यूटीज का इंक्लूडिंग नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स एंड नॉर्मल स्टेट्स एंड यूटी सबका रेशियो कितना है 90:10, 90% इज प्रोवाइडेड बाय द सेंट्रल गवर्नमेंट थ्रू द मिनिस्ट्री ऑफ वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट वाइल 10% इज प्रोवाइडेड बाय द रिस्पेक्टिव स्टेट्स और द यूटीज. वाइल देयर इज वन मोर थिंग इन द फंडिंग पैटर्न फॉर द न्यू कॉम्पोनेंट्स विच इज अप्रूव्ड अंडर स्ट्रेंथनिंग एंड रीस्ट्रक्चरिंग. अगर स्कीम की स्ट्रेंथनिंग या किसी कॉम्पोनेंट की स्ट्रेंथनिंग और रीस्ट्रक्चरिंग की जाती है देन द रेशियो बिटवीन सेंटर एंड स्टेट विल बी 75:25 वाइल फॉर द नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट इट इज फिक्स्ड 90:10. ओके और ये नए कॉम्पोनेंट्स की बात चल रही है जो कि यहाँ पे अंडर स्ट्रेंथनिंग और रीस्ट्रक्चरिंग के अंदर आएंगे. राइट सो टॉकिंग अबाउट द अदर कॉम्पोनेंट सो द फंडिंग रेशियो इज फिक्स्ड सेंटर रेशियो ऑल स्टेट्स और यूटीज इट इज 90:10 वेल इफ देर इज अ न्यू कॉम्पोनेंट अंडर स्ट्रेंथनिंग एंड रीस्ट्रक्चरिंग देन द सेंटर रेशियो नॉर्मल स्टेट्स और यूटी इट इज 75:25 एज मेंशनड हियर वेल फॉर द नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स इट इज 90:10 While for the supplementary nutrition component, if we talk about, so it is the ratio is 50:50. While for the northeastern states, it is 90:10 once again. Alright, so I hope guys the funding pattern is clear. And now moving ahead to the services. So these are the services provided under the scheme: supplementary nutrition, preschool, non-uniform, non-formal education, nutritional health education, immunization, health checkup, and referral services. So these are the services through which the government is ensuring the development of children which are below the 6 years of age. Okay, and it is an umbrella scheme which includes these schemes. ये एक umbrella scheme है, as I told you, और इसमें ये सारी schemes included हैं, like आंगनवाड़ी services, प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना, we have discussed this, national crèche scheme already covered, पोषण अभियान भी covered है, scheme for adolescent girls, सबला scheme है that I will bring to you, and child protection scheme. So these are the schemes which are included under the umbrella scheme of ICDS. Okay. एंड नाउ दिस टेबल गाइज ये आपको याद रखने की जरूरत नहीं है, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है. इसमें बेसिकली ये गिवन है कि कौन से कॉम्पोनेंट का कौन सा टारगेट ग्रुप है, कौन से सर्विस का कौन सा टारगेट ग्रुप है और उस सर्विस को कौन प्रोवाइड करा रहा है. फॉर एग्जाम्पल सप्लीमेंट्री न्यूट्रिशन की बात करें तो द टारगेट ग्रुप इज चिल्ड्रन बिलो 6 years एंड प्रेगनेंट वुमेन एंड लैक्टेटिंग मदर्स. दिस इज द फिक्स. ओके वाइल टॉकिंग अबाउट द सर्विसेज आर प्रोवाइडेड बाय द आंगनवाड़ी वर्कर एंड आंगनवाड़ी हेल्पर. सो ये याद रखने की जरूरत नहीं है, दिस इज नॉट वर्थ रिमेम्बरिंग. फिर भी अगर आपको याद हो जाता है देन दैट इज वेरी गुड. ओके सो बेसिकली आपको इस स्कीम में याद क्या रखना है, यू जस्ट हैव टू रिमेंबर द फंडिंग पैटर्न, यू हैव टू रिमेंबर द स्कीम्स विच आर इंक्लूडेड अंडर द अम्ब्रेला स्कीम ऑफ ICDS एंड इफ यू कैन यू शुड रिमेंबर द सर्विसेज विच आर प्रोवाइडेड अंडर ICDS. ओके सो आई होप गाइज द स्कीम इज क्लियर, हमें इतना ही पढ़ना है. सो नाउ लेट्स रिवाइज इट वंस अगेन. सो Integrated Child Development Scheme or Services was launched in the year 1975 to improve the nutritional and health status of the children who are below 6 years of age and the eligible beneficiaries are of course the pregnant women and the lactating mothers. It is being implemented by the Ministry of Women and Child Development since 1975. The funding pattern is quite difficult, you should remember this. Okay, so ये जो 2005-06 से पहले वाला है, 2005-06 के बाद वाला है, वो याद रखने की जरूरत नहीं है. This was just for the basic understanding. Just remember the current funding pattern, which is for supplementary nutrition, it is 50:50 between normal state or a UT, while for northeastern state, it is 90:10. Talking about the other components, it is 90:10 fixed for all the states, including northeastern states and UTs.
While if there is any new component under strengthening and restructuring, then the ratio between center and state would be 75:25. While for northeastern state, it is fixed 90:10. These are the services provided under ICDS, and these are the schemes which works under ICDS. All right. So I hope guys the scheme is clear. And now let's talk about some questions that can be asked in your exam from the scheme. So you have to read the following passage and answer the question that follow. An umbrella scheme, ek umbrella scheme hai, was launched by the Ministry of Women and Child Development in 1970s. अच्छा यहाँ पे एग्जैक्ट ईयर आपको नहीं गिवन है, इन 1970s इट इज गिवन. टू इम्प्रूव द न्यूट्रिशनल एंड हेल्थ स्टेट ऑफ चिल्ड्रन इन द एज ग्रुप ऑफ 0 to 6 इयर्स एंड टू रिड्यूस द इंसिडेंस ऑफ मॉर्टेलिटी मॉर्बिडिटी एंड मैल न्यूट्रिशन. ऑल चिल्ड्रन बिलो 6 इयर्स ऑफ एज एंड प्रेग्नेंट वुमेन एंड लैक्टेटिंग मदर्स आर द एलिजिबल बेनिफिशियरीज. नाउ गाइस यहाँ पे कंफ्यूजन हो सकता है बिकॉज सेम ऑब्जेक्टिव के साथ बहुत सारी स्कीम्स ऑलरेडी चल रही हैं, बट यू हैव टू फोकस ऑन दिस वर्ड एन अम्ब्रेला स्कीम. सो अम्ब्रेला स्कीम अगर हम इन ऑप्शंस की बात करते हैं, व्हेन यू हैव टू आइडेंटिफाई द स्कीम, अगर हम इन ऑप्शंस की बात करें तो देयर इज वन ओनली वन अम्ब्रेला स्कीम हियर व्हिच इज इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट स्कीम एंड ऑल द स्कीम्स ऑलमोस्ट ऑल द स्कीम्स आर वर्किंग अंडर द इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट स्कीम. सो डोंट गेट कंफ्यूज, फोकस ऑन दिस वर्ड अम्ब्रेला स्कीम एंड ऑल्सो फोकस ऑन दिस द लॉन्च ईयर 1970s. इनमें से बहुत सारी ऐसी स्कीम है जो 1970s से बहुत बाद में लॉन्च हुई है. Okay, so I hope this way you can answer this question. Option A, Integrated Child Development Scheme or Services. Question number 2, when was the scheme mentioned in the passage launched? Kab launch hua tha? So we all know that's very easy question. It was launched in the year 1975. Option C is the correct answer. And which of the following scheme is not one of the component under the umbrella scheme mentioned in the passage? Kaun si scheme? Inme se kaun si scheme ICDS ke andar nahi aati? आंगनवाड़ी सर्विस इज देयर, पोषण अभियान इज देयर, नेशनल क्रेडिट स्कीम इज देयर, इंटीग्रेटेड चाइल्ड प्रोटेक्शन स्कीम इज देयर. स्वाधार गृह योजना गाइस इज नॉट देयर बिकॉज इट इज नॉट मेंट फॉर चिल्ड्रन बिलो 6 इयर्स ऑफ एज, इट इज मेंट फॉर वुमेन एंड ऑल एंड इट इज नॉट मेंट फॉर दोज वुमेन हु आर प्रेग्नेंट एंड लैक्टेटिंग. ओके, सो देयरफॉर द करेक्ट आंसर इज व्हाट, ऑप्शन ई. ऑप्शन ई इज द करेक्ट आंसर. आई होप गाइस दिस क्वेश्चन इज क्लियर एंड दैट्स इट फॉर द स्कीम. आई होप दिस स्कीम इज क्लियर. रिमेंबर गाइस दिस स्कीम इज वेरी इंपॉर्टेंट, यू हैव टू कवर इट कॉम्प्रिहेंसिवली. Thank you so much for watching. Goodbye, take care, and God bless.